हेलो एवरीवन, मैं हूँ प्रीति पाठक, मेकअप आर्टिस्ट फ्रॉम मुंबई। ये जो आप कलरफुल सा आई मेकअप देख रहे हैं, ये मैंने नेचर से इंस्पायर होके किया है। अभी ये ग्रीन ग्रीन सा क्लाइमेट है ना, उससे इंस्पायर होके किया है। अगर ऐसा आई मेकअप आप देखना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं ऐसा आई मेकअप, और वो भी इजी टेक्निक्स के साथ, तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइए। मैं ऐसा आई मेकअप अगेन करके आपके पास फुल वीडियो शेयर करूँगी आपके साथ। थैंक यू, थैंक यू सो मच।